भाई आपकी वीडियो में साउंड इफेक्ट इसलिए जरूरी होता है, जैसे कि एक सब्जी में नमक होता है। पहले आप ये देखो, अच्छा लगा? नहीं अच्छा लगा होगा। आप देखो भाई, ये आपको जरूर अच्छा लगा होगा। भाई ऐसे ही आपकी वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट होगा तो आपकी वीडियो भी इतनी ही एंगेजिंग बनेगी और दर्शक उसे देख सकें। अगर आपकी वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं लगे होंगे तो कोई भी आपकी वीडियो पर क्लिक नहीं करेगा। तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करना है और कैसे अपने वीडियो में लगाना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको इसके लिए सिंपली करना क्या पड़ेगा। आपको अपना गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल को ओपन करने के बाद आपको सर्च वाले आइकन पर जाना है और वहां सर्च करना है माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट माई इंस्टेंट सर्च करना है। भाई आपको पहली वाली वेबसाइट दिखेगी, आपको सिंपली उस वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। उस वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद मतलब भाई आपके यहाँ बहुत से साउंड इफेक्ट खोल कर आ जाएंगे। भाई यहाँ पर कॉमेडी साउंड इफेक्ट, फनी साउंड इफेक्ट, लाफ साउंड इफेक्ट, यहाँ से किसी भी तरीके के साउंड इफेक्ट आप ले सकते हो। मतलब आपको अपनी वीडियो एंगेजिंग बनाने के लिए यहाँ से साउंड इफेक्ट जरूरी रहता है। तो आप लोगों को ये डाउनलोड कहाँ से करना है, मैं सिंपली तरीका बता देता हूँ। जैसे नीचे आपको हिंदी वो इंग्लिश में अक्षर दिख रहे होंगे, आपको सिंपली उन वर्णों पर क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और आपको सबसे नीचे जाना है और MP3 अधवारण ऐसा लिखा होगा। मतलब आपके में इंग्लिश में होगा, मेरे में है शायद हिंदी में है। तो आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है और भाई आपकी मतलब डाउनलोड हो चुकी है और वो आपके किसी भी एडिटिंग ऐप में चली गई होगी। मतलब आपके मोबाइल में जो भी एडिटिंग ऐप होगा उसी मोबाइल में चली गई होगी। तो सिंपली मतलब और भी साउंड इफेक्ट होंगे, यहाँ से और भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर, जैसे जैसे फा वाला साउंड इफेक्ट भी डाउनलोड करना है तो आपको ये भी डाउनलोड कर लेना है। तो मैं बता देता हूँ कि आपको इन साउंड इफेक्ट को यूज़ कैसे करना है। तो आपको सिंपली बैक आ जाना है और अपने अपने मोबाइल में किसी भी एडिटिंग ऐप को ओपन कर लेना। जैसे मैं यहाँ से एडिटिंग VN ऐप से करूँगा। VN ऐप इजीली प्ले स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो प्ले स्टोर में जाके आपको उसको इंस्टॉल कर लेना है। फिर आपको नया काम पर क्लिक करना है और सहेली पर क्लिक करके जितनी भी आपको अनुमति मांगे मतलब अनुमति दे देनी है। तो आपने मतलब आपको जिस भी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना है तो मैं उस वीडियो को मतलब चुन लेता हूँ। जैसे ये वीडियो मैंने चुन ली है, ठीक है। इस पर अब मैं साउंड इफेक्ट लगाऊंगा। साउंड इफेक्ट लगाने के लिए मतलब ये वीडियो टाइमलाइन पे आ गया है और साउंड इफेक्ट लगाने के लिए आपको सिंपली ऊपर संगीत के प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और संगीत वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और फिर अनुमति जितनी भी मांगे आपको अनुमति दे देनी है। और फिर ऊपर लिखा होगा मेरे संगीत, तो आपको मेरे संगीत पर क्लिक करना है और संगीत पुस्तकालय में आपने जितने भी डाउनलोड किए होंगे वो आ जाएंगे। तो मतलब मैंने इतने साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लिए। मैं किसी भी साउंड इफेक्ट को यूज करके बताता हूँ। जैसे ये साउंड इफेक्ट को उपयोग में लाएंगे तो इसको उपयोग वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और सही वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और फिर भाई ये आपकी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगकर तैयार हो चुका है। और आपको अगर ये साउंड इफेक्ट और कहीं लगाना, जैसे वीडियो के बीच में लगाना है, तो आपको सिंपली उसी साउंड इफेक्ट पर क्लिक करना है और भाई में मतलब खींच के वीडियो के बीच में आ जाना है जहां पर आप साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हो। ठीक है, इतना साउंड इफेक्ट हो गया। बस भाई आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जब के लिए लव यू, बाय बाय, टेक केयर।